बच्चों बोलो जय हिंद। हाँ बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्या? क्या पढ़ेंगे? ई से बनने वाले शब्द। ई से बनने वाले शब्द। ई का मात्रा लगा के हम क्या पढ़ते हैं? क्या पढ़ते हैं? जैसे ई फॉर एलिफेंट, ई फॉर एग, ई फॉर एलिफेंट। तो ई को पढ़ेंगे ई फॉर एलिफेंट, ई फॉर एग, ए ए ए ए ए ए ए ए। अब ई का उच्चारण ए की तरह, किसी तरह इसका प्रोनाउंसिएशन ए की तरह करेंगे। किस तरह करेंगे? ई से, ठीक है। तो देखिए ई से कौन कौन से ऐसे शब्द हैं जो बनेंगे। तो देखिए ई को ए की तरह, किसी तरह ए की तरह। तो ई टी एट, मात्रा एक मात्रा जैसे होता है। तो मेट क्या पढ़ेंगे? वेरी गुड। बहुत अच्छा। क्या पढ़ेंगे? डब्ल्यू को वा की तरह पढ़ते, किस तरह? तो यहाँ पे पढ़ेंगे वेट। क्या पढ़ेंगे? WET, वेट, WET, YET, वाई को या की तरह, किसी तरह? YET, ठीक है। EN, यहाँ पे BEN, क्या पढ़ेंगे? BEN, ठीक है। इस तरीके से पढ़िएगा, अगला प्रैक्टिस से बहुत ज्यादा जाएगा। ठीक है, तब तक आप पढ़ो सभी लोग। ठीक।
ठीक है, ओके।